हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं फ़र्रुख अपने यूट्यूब चैनल के साथ। आज मैं एक छोटे से प्रॉब्लम के सिलसिले में बात करना चाह रहा हूँ। अक्सर गाड़ियों में जो आजकल जापानीज़ गाड़ियाँ ख़ास तौर पे, इसमें एक छोटा-सा प्रॉब्लम रहता है, चूँकि ये गाड़ियाँ जब आप गाड़ी की के एक्सीलेटर को आप जब छोड़ देते हैं चलते हुए, तो ये चार्ज होती हैं। इसका जो जो टेक्नीक है वो आम गाड़ियों की तरह से नहीं है, जैसे पुरानी गाड़ियाँ होती थी जो कि कंटिन्यूअसली चार्ज उनका जनरेटर कर रहा होता था। ये इसमें थोड़ा-सा इसकी टेक्नीक में थोड़ा-सा डिफ़रेंस है। ये जब आप जैसे ही आप चलती हुई गाड़ी को का एक्सीलेटर छोड़ते हैं तो ये चार्जिंग के ऑप्शन के ऊपर आती है। तो उस वक़्त में लोड ज़्यादा हो जाता है आपकी इंजन के ऊपर और बेल्ट्स के ऊपर। तो जैसे ही आपकी ये बेल्ट्स ख़राब होती हैं या ड्राई हो जाती हैं, तो फिर ये आवाज़ देना शुरू कर देती हैं। इसका मैंने एक छोटा-सा एग्ज़ाम्पल अभी आपको मैं एक वीडियो में दिखाता हूँ कि ये कैसे ये ये प्रॉब्लम आ रहा होता है। जी, तो दोस्तों, ये आपने देखा कि जैसे ही इस गाड़ी की का एक्सीलेटर को हम कम कर रहे हैं, तो ये एक ख़ास किस्म की बेल्ट की नॉइज़ आना शुरू हो जाती है। इसका आम जो तरीका है इसको प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, वो ये है कि इसमें आम तौर पे जब बेल्ट ड्राई हो जाती है तो इसमें ग्रीस ऐड की जाती है। तो अगर आपके पास ग्रीस अगर आपने इसमें ऐड नहीं करना, या बेल्ट इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है अ, कि वो ग्रीस या लुब्रिकेट करने से वो उसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा, तो फिर आपको अल्टीमेटली आपको बेल्ट को चेंज करना पड़ता है। तो बेल्ट चेंज कैसे करनी है, क्या तरीका है उसका, और उसमें उसका बेल्ट का साइज़ क्या होगा, ये आपको अपनी इस वीडियो में दिखाते हैं। यहाँ पर 2 बेल्ट्स मौजूद हैं। एक बेल्ट जो है वो जनरेटर का है, ये जिस तरफ मैं इशारा कर रहा हूँ, ये जनरेटर का बेल्ट है, ये जनरेटर है और ये इसका बेल्ट है। और इसके साथ में एडजस्टेंट एक और बेल्ट, ये है एयर कंडीशनर का बेल्ट है, ये कंप्रेसर का। तो इसको हम लोग अभी इन दोनों को खोलना पड़ेगा। क्लोज़अप व्यू है जनरेटर की बेल्ट और साथ में एयर कंडीशनर की बेल्ट का। ये दोनों बेल्ट्स हैं जी। ये बेल्ट है हमारा, ये जनरेटर का बेल्ट है ये वाला, और ये जनरेटर का ये जनरेटर का बेल्ट है। जनरेटर का ये वाला बेल्ट है, ये इसका साइज़ है ये। ये इसका एसी का बेल्ट है, एसी का। न्यू बेल्ट्स जो है वो दोनों इंस्टॉल हो गई हैं इसके ऊपर। अगर जनरेटर की बेल्ट आवाज़ कर रही है जैसे मैंने आपको बताया है अभी, तो फिर ये वाला बेल्ट है जो आपको इसको चेंज करना है, ये बेल्ट चेंज होगा।